मज़ीद वीडियो सबसे पहले देखने के लिए सब्सक्राइब के इस रेड बटन को दबाएं और साथ में बेल आइकॉन को, ताकि मेरी डेली आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं आपको अपने चैनल जैस्मीन हेल्थ एंड ब्यूटी टिप्स में खुशामदीद कहती हूँ। आज आपको बता रही हूँ खांसी, बलगम, सीने की जकड़न का आसान और सस्ता इलाज, जिसको इस्तेमाल करने के बाद आपको किसी डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत नहीं होगी। जैसे ही सर्दी का मौसम आता है, खांसी शुरू हो जाती है। खुश्क मौसम में खांसी ज़्यादा आती है, लेकिन खांसी गर्मी में भी हो सकती है। इसका कोई मौसम नहीं, इसका मौसम से इतना ज़्यादा ताल्लुक़ भी नहीं है कि ज़रूरी खांसी सर्दी में ही आनी है। खांसी एक मर्ज़ नहीं है, ये एक अलामत है। फेफड़ों में गैर ज़रूरी अज्जा जा रहे हैं। फेफड़े ज़ोर लगाकर इन अज्जा को बाहर निकालते हैं, जिससे गले पर बहुत ज़्यादा ज़ोर पड़ता है और खांसी होना शुरू हो जाती है। आज के मेरे मुफीद टोटके इस मसले को हमेशा के लिए ख़त्म कर देंगे। इससे पहले कि मैं आपको इसके इंग्रेडिएंट्स के बारे में डिटेल से बताऊं, आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। नीचे लगे घंटी के आइकन को दबाएं, ताकि मेरी डेली आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। इसके लिए आपको सौंफ चाहिए 1 पाव, यूकलिप्टस ऑयल चंद कतरे। इसका तरीका इस्तेमाल ये है, 1 पाव सौंफ ले लीजिए, इसको बारीक पीस लें। जब खांसी हो तो 1 छोटा चम्मच सौंफ का सफ़ूफ खा लें और फिर 1 कप चाय पी लें। इंशाल्लाह खांसी ठीक हो जाएगी। इसका दूसरा तरीका भी बहुत आसान और आजमाया हुआ है। खोलते हुए पानी में अगर यूकलिप्टस ऑयल के चंद कतरे टपका लिए जाएं और इसकी भाप सांस के ज़रिए अंदर ली जाए, तो भी खांसी का फौरी ख़ात्मा हो जाता है। सौंफ घरेलू इस्तेमाल में होने वाली आम सी चीज़ है। इसका मिजाज गर्म और खुश्क है। ये एक खुशबूदार बीज है। दिमाग और नज़र की कमज़ोरी को दूर करने के लिए नहायत मुफीद है। इसके अलावा इसके बेशुमार तिब्बी फ़वाइद भी हैं, जो इंसानी सेहत को बेशुमार फ़ायदे पहुंचाते हैं। तो व्यूअर्स, अगर आपको मेरी ये कारआमद वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। अपना बहुत सारा ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।